व्हाट्सएप स्टेटस से तुर्क खानदान बच गया। खानदान के कितने अफराद दबे हुए थे, रेस्क्यू टीम कैसे पहुंची। तुर्किया में हौलनाक जलजले के बायस मलबे तले दबे एक नौजवान की हाजिर दिमागी उस समय तो उसके खानदान के जिंदा रहने की वजह बन गई। बरतानवी जरीदे दी गार्डियन की रिपोर्ट के मुताबिक 20 साल तुर्क नौजवान बुरान को बाद अपनी वालिदा और 2 चचाओं के साथ मलबे तले दब गया। जनूबी तुर्किया का रिहायशी बुरान यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म भी है। जलजले और उसके आफ्टर शॉक से उनके अपार्टमेंट की बिल्डिंग जमीन बोस हो गई, जिसके नतीजे वो, उसकी वालिदा और 2 चचा दब गए। बुरान के पास इत्तेफाक से फोन था। उसने हाजिर दिमागी दिखाते हुए अपनी वीडियो बनाई और उसे व्हाट्सएप स्टेटस पर पोस्ट कर दिया। रिपोर्ट के मुताबिक बुरान ने वीडियो में बताया, जो भी इस स्टेटस को देखे बराए मेहरबानी आकर हमारी मदद करे, जल्दी आए और हमें रेस्क्यू करें। वीडियो में बुरान ने अपनी लोकेशन बताई और कहा कि वालिदा की तबीयत बेहतर है, लेकिन मैं अपने चचा की आवाज नहीं सुन पा रहा। स्टेटस पोस्ट करने के 5 घंटे बाद बुरान और उसकी फैमिली को बचा लिया गया। बादशाह इंटरव्यू में उसने कहा कि मेरा फोन मेरे पास था, इसलिए सोचा कि वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर पोस्ट कर देता हूँ, जिसे मेरे दोस्त देखते हुए मुझ तक पहुँच सकेंगे। मेरे इसी इकदाम से रेस्क्यू टीम मुझ तक पहुंची और हम बाहिफाजत मलबे से निकलने में कामयाब हुए। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और न्यूज अपडेट्स के लिए डेली जंग के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और फेसबुक के पेज को लाइक करना ना भूलें।